अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम मौजूद हैं ज़िला नवाबशाह के नवाही इलाके। यहाँ पर काफ़ी बड़ा एरिया है, काफ़ी देहात हैं जो कि पानी में डूब चुके हैं। अभी भी हमने चेक किया है कि ख़वातीन अंदर मौजूद हैं, बच्चे मौजूद हैं। चूँकि सामान इनका घर में है तो उसकी हिफाजत के लिए मौजूद हैं। कुछ लोग इनके यहाँ बाहर आ चुके हैं। तल खिदमत फाउंडेशन इनको राशन डिस्ट्रीब्यूट कर रही है इस कश्ती में राशन लेकर। और यहाँ जो करीब करीब घर मौजूद हैं, जो छोटी मोटी चोटियों पर घर मौजूद हैं, उन लोगों में खाना और राशन की तकसीम का काम हो रहा है। सिंध भर में अलखिदमत फ़ाउंडेशन, बल्कि पाकिस्तान में अलखिदमत फ़ाउंडेशन पूरे पाकिस्तान में रिलीफ़ सरगर्मियों का आगाज़ कर चुकी है। लोगों को रेस्क्यू किया और इस वक्त रिलीफ़ की सरगर्मियाँ पूरे पाकिस्तान में जारी हैं।